અમે તો એમને મરી જઈએ છીએ તો અમારાથી વધારે મહદ ભાગ્યશાળી તો બ્રજની પુલિંદ નહીં હો બ્રજ કી ભિલની આ હૈ કે વો અપની તાપાગ્નિ સે નિવૃત્ત હોતી હૈ લેકિન હમ તો એસે કે એસે હી રહે જાતે હૈ શુકદેવ જી કહેતે હૈ રાજન ઇસી પ્રકાર જબ ઠાકોર જી ગૌચારણ મે પધારતે તો ઠાકોર જી કે સ્વરૂપાંગ કો અનુભવ કરતે ઉનમે ખો જાતી પ્રભુ કી લીલા કો વર્ણન કરતી રહેતી ગીત ગાતી રહેતી बोलिए श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय। सुंदर वेणु गीत नु वर्णन करियो आगळ हेमंत ऋतु मां चिरहरण लीला नो प्रसंग संभळाव्यो अने ई चिरहरण करीने आधिदैविक वस्त्रो एने भगवान ने आप्या लौकिक काम नो भगवान ने हरण करियो એ ચરિત્ર સંભળાવીને વરદાન આપ્યું કે હવે શરદની રાત્રિઓમાં તમારા મનોરથ પૂર્ણ કરશે. પછી યજ્ઞ પત્નીઓ પર ભગવાને કૃપા કરી એની કથા સંભળાવી અને પછી ભગવાન સુખદેવજીએ ગોવર્ધન લીલાનો પ્રકાર બતાવ્યો, ઇન્દ્રના અભિમાનને દૂર કર્યું અને ગોવર્ધન પૂજાનો પ્રકાર જ્યાં બધા બ્રજવાસીઓ ઇન્દ્રયાગ ઇન્દ્રની પૂજા કરવાની ઇન્દ્રયાગની તૈયારી કરી રહ્યા હતા અને ત્યાં જ પ્રભુ પધાર્યા. પૂછ્યું કે અરે બાબા એ કાયે કી તૈયારી હો રહી હૈ. અને પછી ત્યારે નંદરાયજી બધા બ્રજવાસીઓ કહે છે કે યે ઇન્દ્ર જો ભગવાન હૈ પરજન્યો ભગવાન ઇન્દ્ર કે ઈ જેના લીધે એ વૃષ્ટિ કરે છે ને જેનાથી આપણા બધાનું સૃષ્ટિનું પોષણ થાય છે તો આપણે ભગવાન ઇન્દ્રની પૂજા કરીને કૃતજ્ઞતા પ્રગટ કરીએ છીએ. એ ભાવ પ્રગટ કર્યો. ઠાકોરજી આજ્ઞા કરે છે કે જો ઇન્દ્ર ભગવાન છે અને એ જ સૃષ્ટિનો કર્તા છે અને એના જ દ્વારા જો જીવનમાં સુખ અને દુઃખનો અનુભવ થાય છે તો પછી બાબા કર્મનો શું મતલબ રહેશે? બાબા આપણા જીવનમાં આવતા સુખ અને દુઃખ એ તો આપણા કર્મના આધારે આપણને મળે છે. કર્મણા જાયતે જંતુ કર્મણે પવિલીયતે સુખમ દુઃખમ ભયમ ક્ષેમમ કર્મણે અભિપદ્યતે. બાબા આપણા જીવનમાં આવતા સુખ ને દુઃખ એ તો આપણને આપણા કર્મના આધાર ઉપર મળે છે. શ્રી મહાપ્રભુજી બતાવ્યું સુબોધનીમાં કે આ ગોવર્ધન લીલા જે છે નિરોધ લીલા જે નિરોધ સિદ્ધ કરાવવા માટે ઠાકોરજી આ ગોવર્ધન લીલા નો પ્રકાર બતાવ્યો. બાબા આપણે તો બધા ગ્વાલ બાલ છીએ, ગાયોની સેવા કરીએ છીએ તો પૂજન કરવું હોય તો ગાયોનું કરો અને જ્યાં ગાયોને પોષણ મળે છે ગિરાજીની તરેટીમાં તો પૂજન કરવું હોય તો ગિરાજીનું પૂજન કરો. આ યજ્ઞ ને એમાં બધી સામગ્રી નષ્ટ થઈ જાય ને એનો શું મતલબ છે? ઇન્દ્રથી આપણા જીવનમાં સુખ દુઃખ નહીં પણ આપણને આપણા કર્મના લીધે સુખ દુઃખ ભયનો અનુભવ થાય છે. તો બાબા મેરી માનો તો એ ગાયન કી પૂજા કરો, બ્રાહ્મણન કી પૂજા કરો. સુંદર ઉપદેશ આપ્યો. બધા બ્રજવાસીઓ કહેવા લાગ્યા અમારો કાન કહે સો કીજે, યે જો અપનો લાલા કરો ભાઈ કી બાત માન, લાલા તું બતા કેસે ગોવર્ધન પૂજા કરેંગે. બસ સબ સામગ્રી તૈયાર કરો ઓર વાકે પહેલે જબ અપન કલ પૂજન કરવે કે લિયે જાયે પહેલે આ જો સબનકો ન્યોતા દે દો, ગાયન કો ન્યોતા દો, બ્રાહ્મણન કો ન્યોતા દો. આજ ભી અપને યહાં પે કાન જગાઈ હોવે એક દિન પહેલે અંકુટ કે પહેલે ભી ગાયન કો ન્યોતા દેવે મે આવે મંદિરન મે આપ સબ દર્શન કરતે હોગે, સબનકો ન્યોતા દિયો ઓર ફિર દૂસરે દિના સભી બ્રજવાસી સભી સામગ્રી અનકો લે કે ગિરાજ જી પે પહોંચે ઓર ગિરાજ જી પે પહોંચે ઓર વહાં પે બતા લાલા કા કરનો, તું બધા પૂજન કરા. અરે લાલા બાબા મેં નહીં, મેં તો ને છોટો હું, આપ સબ બડે હો, આપ સબ આગે આવો. બડે રન કો આગે લે ગિરિધર શ્રી ગોવર્ધન
भगवान ने मान से गंगा प्रकट करी, वह जल से गोवर्धन गिरिराज को अभिषेक कराया और हजारों लीटर गैया के दूध से गिरिराज को स्नान कराया, फिर वापस जल से स्नान कराया और फिर सुंदर मलमल के वस्त्र से अंग वस्त्र कराया, अत्तर समर्पित और फिर सुंदर धोती उपरना धराए, ऊपर फेटा बांधे और गिरिराज पे सुंदर माला जी धराई, पुष्प की माला धराई, धूप दीप करी। अब लाला बस अब ये आप सबन जो तो सामग्री सिद्ध करी है सब गिरिराज जी के आगे पधराए दो और गिरिराज बाबा को भोग धराओ। और जितनी इतनी सारी ब्रजवासियों ने सामग्री सिद्ध करी थी, नाना प्रकार के व्यंजन, दाल भात पूड़ी साग कड़ी, चार प्रकार के साग, कितने प्रकार के भजिया, अनेकों प्रकार की अंसकड़ी, दूध घर, मोनथाल, बूंदी, पेड़ा, मन मनोहर, इंद्रसा, पपची, ढाड़ो, गांठिया, मर्चा, बीजू बोलो ने सु है हमारे सूरत की धारी जलेबी, मन मनोहर, काजू कतरी, समोसा, कचोरी, चटनियों, नाना प्रकार की चटनी, बंधु ठाकुर जी अगर नाम भात नु तो एवो मोटो कोट थो, बहु मोटो कोट, सब सामग्री सजाई दी के अब लाला तो के बस अब इतनी सारी सामग्री है तो गिरिराज बाबा को विनती करो कानी, हे गिरिराज बाबा हमने प्रेम भाव से जो आपकी सेवा पूजा करी हो ये सब सामग्री को आप आरोगे अपन ठाकुर जी को भोग धरावे फिर कानी देवे ना, कानी के बिना प्रभु आरोगे नहीं। हे प्रभु श्री महाप्रभु जी, श्री गोसाई जी की कानी सु, गुरु की कहानी सु, 252 वैष्णवन की कहानी सु, ब्रजभक्तन की कहानी सु, प्रभु कृपा करके प्रसन्नता से आप ये आरोग्य हो। जब आप ऐसे प्रेम भाव से कानी प्रभु को विनती करो तब ठाकुर जी वो सामग्री आरोग्य, वो तो भाव के भूखे हैं। और जहां प्रेम से निवेदन कियो कानी करी, कानी दी और फिर अब खुद ही प्रभु गिरिराज में विराज के अहम मैं गिरिराज बाबा उन हजारों भुजा धारण करके वह भोग को आरोग्य लग गए। लाला कह रो है अब इन सबन को ये गिरिराज बाबा को सामग्री आरोग्य दो तो लाला अपन का करेंगे, देखते रहेंगे, देखो तो नहीं जाएगा, तो ऐसा करो गिरिराज बाबा को आरोग्य दो अपन सब परिक्रमा दे के आवे तब तक। ठीक है लाला तू कैसे चल परिक्रमा दे के आवे, आपने परिक्रमा आपी जे ब्रजवासियों साथ मानसी में यहाँ बैठा बैठा हालो आपने मंडल में जोड़ाई दिया ठाकुर जी ब्रजवासियों साथ नेत्र बंद करी ने एज भाव विचारवानो के आपने जतिपुरा गिरिराज जी ऊपर उभा छे अने त्यांथी ब्रजवासियों साथे गिरिराज जी नो आपने प्रारंभ कर परिक्रमानो नो प्रारंभ करीए छे भगवद नाम कीर्तन गान करता करता। श्री गिरिराज धरन श्री जी बिहारी चरण, श्री गिरिराज धरन श्री जी बिहारी चरण, बिहारी शरण वल्लभ बिहारी शरण, श्री जी बिहारी शरण वल्लभ बिहारी शरण, श्री गिरिराज धरण श्री जी बिहारी शरण, श्री गिरिराज धरण श्री जी बिहारी शरण। सऊदी पहला तो साष्टांग दंडवत लगाई तरेटी में लोटे और भी वहां पे मुखारविंद पे श्री ठाकुर जी के दर्शन किए, सामे जी श्री महाप्रभु जी ने बैठक, श्री महाप्रभु जी ने बैठक में झारी चरण पर दंडवत कराया, जहाँ श्री महाप्रभु जी दमला जी ना खोड़ा में माथू राखी ने पोड़े आता
श्रीनाथ जी को खड़े कर दिए दमलाल जी ने, कही कि दान बड़ो के दाता। ये श्रीनाथ जी तो दान है, पर उनको देवे वाले तो वल्लभ आप हो। एवा श्री वल्लभ जेना आदिन श्रीनाथ जी से श्री महाप्रभु जी ने दंडवत कराया, त्यां थी आपने परिक्रमा आगळ वधावी, दंडोदी शिला पर दंडवत कराया, त्यां थी आगळ आव्या राधा कृष्ण कुंड, राधा कृष्ण कुंड पर आपने स्नान आदि कराया। एक बाजू राधा कुंड, एक बाजू कृष्ण कुंड, देखाओ मां बे छे पण मूलतः एक है। एक बार राधा कृष्ण में मीठो झगड़ो थयो, राधा जी काना ने कहू के आप एक वाछड़ा ने मार्यो छे तो आपने दोष लाग्यो, जाओ तीर्थों में स्नान करीने आओ। ठाकुर जी के राधा जी तीर्थों में स्नान करवे मैं जाऊं के सभी तीर्थन को यहां बुला लूं? ने हवे ठाकुर जी वेणुनाद करो, अने पछी एज वेणु थी आम पृथ्वी ऊपर एक धारी करी, ई जे खाड़ो त्या पड़ो तेमाथी जल प्रगट थयो, अने ई जल माथी बधा तीर्थोना देवी देवताओं प्रगट थई गया, अने प्रगट थतानी साथे ठाकुर जी नी परिक्रमा करवा लाग्या। अब लाला कहेवे लाग्यो, राजा जो आपको दोष लगो आप परिक्रमा करवे जाओ। अब राजा जी पोताना चरणारविंद ना नाखून थी ए धरती ने कुरेदवा लाग्या, पण एमा जल आव्यो नहीं, कोई देवताओं त्या आव्या नहीं। अने हवे राजा जी कहे प्रभु नाथ तुम जीते हम हारे, ज्या शरणागति स्वीकारी, अने ई जे जल हतु कृष्ण कुंड ए वहेतु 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 अहींया आव्यो राधा जी, ई राधा कुंड थयो, अने बधा देवताओं बधा त्या आवीने पहोंच्या, एटले ए थयो राधा कुंड और कृष्ण कुंड। तो वो राधा कृष्ण कुंड पे सबसे पहले स्नान आदि किए, आचमन किए, त्या ज श्री महाप्रभु जी नी बैठक छे, श्री गोसाई जी नी बैठक ने श्री गोकुलनाथ जी नी बैठक। श्री महाप्रभु जी, श्री गोसाई जी, श्री गोकुलनाथ जी नी बैठक में झारी चरण स्पर्श दंडवत कर्या, धोती उपरणा धराव्या, सामग्री अरोगावी, अने त्यांथी दंडवत करीने आपनी परिक्रमा आगळ वधारी। श्री गिरिराज धरण श्री जी तिहारी श्री गिरिराज धरण श्री जी तिहारी वल्लभ तिहारी शरण विठल वल्लभ तिहारी शरण विठल तिहारी शरण श्री गिरिराज धरण श्री जी तिहारी शरण श्री गिरिराज धरण श्री जी तिहारी शरण। अबे आपने परिक्रमा मानसी गंगा जवा माटे निकला, त्यांती वच्चे कुसुम सरोवर आव्यो, ज्यां कुसुम सरोवर पर श्री उद्धव जी बिराजे आता, कुसुम सरोवर ना दर्शन कर्या, पछी मानसी गंगा पर आव्या, त्यां दीवा पधराव्या, एज मानसी गंगा उपर चैतन्य महाप्रभु ने महाप्रभु जी सत्संग थयो। श्री महाप्रभु जी कयो गायना सिंह पतिल रहे एटली वार पण जीव भगवत नाम छोड़े तेनी अंदर आसुरावेश आवी जाए। तो ए सुंदर स्थान पर दीवा पधराव्या, दर्शन कर्या, त्यांथी आव्या चकलेश्वर महादेव, ने ई महादेव जी ने भगवत स्मरण कर्या। शिव जी कह रहे, अरे भैया हम तो भगवत स्मरण करते जाओ नहीं तो तुम्हारी परिक्रमा पूरी नहीं होगी। तो शिव जी को भगवत स्मरण किया, अरे त्यांथी पछी आपणे गोवर्धन तईने दान घाटी वटावीने चंद्र सरोवर आवी पहुंच्या। चंद्र सरोवर रासस्थली श्री महाप्रभु जी, श्री गोसाई जी, श्री गोकुलनाथ जी नी बैठक, श्री गोसाई जी नी विप्रयोग नी बैठक, सूरदास जी नु समाधि स्थान, त्यां श्री गोसाई जी महाराजे विज्ञप्ति लखी। ये विज्ञप्ति श्रीनाथ जी ने आप मोकलता आदि वृंदावन जहाँ श्री ठाकुर जी रास विहार करो, ये चंद्र सरोवर में स्नान कराया, अने बधी बैठक जी में झारी चनुष्पेश दंडवत कराया, वस्त्र धराव्या, सामग्री अरोगावी, सुरदास जी ने दंडवत कराया, अने हवे त्यां बार चौतरा ऊपर थोड़ी वार रास। श्री गिरिराज धरण श्री जी तिहारी श्री गिरिराज धरण श्री जी तिहारी वल्लभ तिहारी शरण विठल तिहारी शरण वल्लभ तिहारी शरण विठल तिहारी शरण श्री गिरिराज श्री गिरिराज धरण
સરોવર સરોવરથી આગળ આપણે તરેટીના પાછલા ભાગમાં સુંદર એક નાનકડું ગામ આન્યોર और वही आन्य और जहाँ सदु पांडे को घर जो श्री महाप्रभु जी विराजे थे, दक्षिण में श्रीनाथ जी ने आवाज लगाई कि आप बल्लभ ब्रज में पधारो, हम प्रकट हो रहे हैं, प्रकट करो आप हमें। वो श्री महाप्रभु जी ब्रज में पधारे, सदु पांडे के घर विराजे, सब समाचार पूछ रहे थे। वही समय गिरिराज जी पे से आवाज आई, नरो दूध लाओ। महाप्रभु जी विचारो कि आ एज आवाज छे जे हमने झारखंड में संभळायो हतो। नरो एटले सदु पांडे नी छोकरी, बाकी बेटी। आओ कृपानाथ, मेरे घर पाहुने आए हैं। अरे पाहुने आए तो ठीक है, मेरो दूध तो लेके आ। नहीं, अबे कटोरा मा ये नरो दूध ले गई। श्रीनाथ जी आरोग्य थोड़ू बच्यू, पाछो कटोरो लेने नीचे आवी। महाप्रभु जी ए पूछू के यामे कछु बच्यो है? नरो के जेराज, यामे तो थोड़ो सो ही है, घर में बहुत है। नहीं, हमको तो यही चाहिए। अने पछी ये जे रामरुद्र जूठा नतुषी महाप्रभु जी आरोग्य।